So now in this lecture we will study the mapping technique. First mapping technique, that is impulse invariant method. So there are actually four mapping techniques. First one is the impulse invariant method. Then the next is match Z transform. Then next is approximation of derivative method, and last is bilinear transform. So basically there are three methods, because match Z transform is just like an impulse invariant method. Approximation of derivative is different method. Last one is the bilinear transform, which is the best method of what the mapping rule. Now we will study the impulse invariant method, and we will solve one numerical from this. It is also known as pole mapping procedure. Let HA of S is the transfer function of the analog filter, A of S upon B of S. If M is the order of denominator polynomial, then what we can do, we can use the partial fraction expansion. So see here, HA of S is C1 upon S minus P1 plus C2 upon S minus P2 plus and so on, CM upon S minus PM. So by partial fraction, what we are having, HA of S equals to summation, K varies from 1 to M, CK upon S minus PK, that is our number one relation. Now taking inverse of Laplace transform, what we are having, we will get HA of T, that is summation, K varies from 1 to M, CK e to the power PKT, okay. So this is the inverse Laplace transform. Now what we can do, we can convert this H of T into H of N by using the sampling theorem. That is, T is replaced by NT. So what we get, H of N equals to summation, K varies from 1 to M, CK e to the power PK NT, where we have replaced T by NT, where capital T represents the sampling period. Okay, so now, so this is our very important step, this one. Okay, now, simple by mathematical rearrangement, what we are doing, CK is e to the power PKT to the power N. Now we will take Z transform of this. So what we are having, H of Z equals to summation, K varies from 1 to M, CK Z upon Z minus e to the power PKT, that is Z inverse, by using the Z transform. Okay, here it is written, by Z transform, we have obtained H of Z. So the H of Z is, we are converting this our in the standard form. As per our requirement, we should convert this in the standard form. So multiply and divide by Z. So what we get, or multiply and divide by Z inverse. So Z inverse into Z, that is cancelled. So Z inverse, because at this position we need 1, correct? So Z into Z inverse becomes 1 minus Z inverse into e to the power PKT, that we get here. See here, CK upon 1 minus e to the power PKT Z to the power minus 1. Or this is the directly Z transform of A to the power N. What is the Z transform of A to the power N? I will write down here, Z transform of A to the power N is Z upon Z minus A, as well as 1 upon 1 minus AZ inverse. So just in place of A, we will writing the e to the power PKT. So it is given number 2. Now what we do, we compare this 1 and 2. So this is the analog pole, this is the digital pole. Okay, so S minus PK is analog mapped into digital. Okay, why mapped? Because its digital equivalent is 1 minus e to the power PKT Z to the power minus 1. Okay, so now we will move forward. See here. So here analog pole is S equals to PK. See, 1 upon 1 minus PK equals to 1 upon 1 minus e to the power PKT Z to the power minus 1. So analog pole kya hua? S equals to PK. Or digital pole kya hua? इसको हम रिक्वेट करेंगे जीरो से, तो ये माइनस वाला पार्ट इधर चला जाएगा, तो क्या मिलेगा हमें, वन इक्वल्स टू ई टू द पावर पी के टी जेड टू द पावर माइनस वन, करेक्ट. नाउ ये हो गया आपका एनालॉग फील्ड, एनालॉग पोल, ये हो गया आपका डिजिटल पोल. अब इस पी के को मैं क्या करूँगा, इस पी के को मैं एस लिख सकता हूँ, बिकॉज एस की वैल्यू क्या है, पी के. सो आई विल रिप्लेस दिस पी के बाय एस. सो दैट्स वाई आई एम गेटिंग दिस 1 equals to, I will write here 1 equals to e to the power st z inverse. और अगर ये z inverse इधर लेके गया मैं, तो क्या होगा, 1 upon z inverse equals to e to the power st. So therefore z equals to e to the power st, वही हमें मिलेगा. That is nothing but the mapping relation of the bilinear transform. So it is the mapping technique by impulse invariant method. अब हम S को क्या लिख सकते हैं, सिग्मा प्लस जे ओमेगा. सी सिग्मा प्लस जे ओमेगा, इसको हम सेपरेट करेंगे,
बाय लॉज ऑफ इंडाइसेस. नाउ मॉड ऑफ जेड, मैंने दोनों साइड का मॉड लिया और इसका वैल्यू क्या आएगा, ई टू द पावर जी ओमेगा टी कॉस ओमेगा टी प्लस साइन ओमेगा टी. ओके, सो दैट बिकम्स कॉस स्क्वेयर ओमेगा टी प्लस साइन स्क्वेयर ओमेगा टी, दैट इज वन. सो वी आर ओनली इंटरेस्टेड इन दिस पार्ट एंड वेयर सिग्मा इज अवर वॉट एनालॉग वर्जन. सो केस वन, फॉर सिग्मा इक्वल्स टू जीरो वॉट विल हैपन इन दिस केस, दैट इज इमेजनरी ऑक्सिस ऑफ द एस प्लेन, इमेजनरी एक्सिस ऑफ द एस प्लेन. करेक्ट, सिग्मा इक्वल्स टू जीरो क्या रिप्रेजेंट करता है, इमेजनरी एक्सिस ऑफ द एस प्लेन. सो दैट इज द सर्कल विथ सेंटर एट द ओरिजिन. क्या होगा फिर, मॉड जेड इक्वल्स टू सिग्मा टू द पावर जीरो विच इज वन. ओके, और मॉड जेड क्या रिप्रेजेंट करता है, सर्कल. बिकॉज जेड ट्रांसफॉर्म का रीजन ऑफ कन्वर्जेंस क्या है, इफ यू कैन रिकॉल योर सिग्नल्स एंड सिस्टम, जेड ट्रांसफॉर्म का रीजन ऑफ कन्वर्जन होता है सर्कल. सो मॉड जेड इक्वल्स टू वन, दैट रिप्रेजेंट्स द सर्कल विथ रेडियस नाउ वन. ओके, सो सेंटर एट द ओरिजिन, दैट इज रेडियस वन. नाउ वी विल गो फॉर द सेकंड केस, फॉर सिग्मा लेस देन जीरो, दैट इज सिग्मा इक्वल्स टू माइनस अल्फा, दैट इज एल एच एस पार्ट ऑफ एस प्लेन. सो मॉड जेड इक्वल्स टू ई टू द पावर माइनस अल्फा टी लेस देन वन, दैट इज इंटेरियर पार्ट ऑफ द यूनिट सर्कल, दैट इज स्टेबल रीजन ऑफ द जेड प्लेन. इंटेरियर पार्ट ऑफ द यूनिट सर्कल ऑफ जेड ट्रांसफॉर्म रिप्रेजेंट द स्टेबल रीजन ऑफ द जेड प्लेन, वेयर एज सिग्मा लेस देन जीरो, दैट इज निगेटिव वैल्यू ऑफ सिग्मा रिप्रेजेंट्स द स्टेबल पार्ट ऑफ एस प्लेन. ओके, सो नाउ केस थ्री, फॉर सिग्मा ग्रेटर देन जीरो, दैट इज सिग्मा इक्वल्स टू प्लस अल्फा, दैट इज आर एच एस ऑफ एस प्लेन. सो मॉड जेड इक्वल्स टू ई टू द पावर प्लस अल्फा टी ग्रेटर देन जीरो, दैट इज एक्सटेरियर पार्ट ऑफ यूनिट सर्कल विच इज अनस्टेबल रीजन ऑफ द जेड प्लेन. सो इट इज क्लियर फ्रॉम द अबव केसेज दैट यूजिंग इम्पल्स इन्वेरियंट मेथड, अ स्टेबल एनालॉग फिल्टर इज मैप्ड इन टू स्टेबल डिजिटल फिल्टर. सी हियर योर डायग्राम, दिस डायग्राम विल हेल्प अस. ये देखो, सिग्मा इक्वल्स टू जीरो यानी ये जे ओमेगा एक्सिस, सिग्मा लेस देन जीरो यानी निगेटिव वैल्यू, स्टेबल रीजन हो गया एस प्लेन का, ये एस प्लेन है आपका और ये जेड प्लेन है इधर का, ये आपने कंट्रोल सिस्टम में पढ़ा है. ओके, सो एस प्लेन रिप्रेजेंट्स दिस डायग्राम, जेड प्लेन रिप्रेजेंट दिस सर्कल एंड ऑल कंप्लीट डायग्राम. नाउ सिग्मा इक्वल्स टू जीरो ये लाइन हो गया जिसको हम कहते हैं मार्जिनली स्टेबल या बाउंड्री कहते हैं हम. सो सिग्मा लेस देन जीरो इज द स्टेबल रीजन दैट इज मैप्ड इन टू इंटेरियर पार्ट ऑफ द जेड प्लेन, वेयर एज सिग्मा ग्रेटर देन जीरो मैप्ड इन टू द एक्सटेरियर पार्ट ऑफ द जेड प्लेन. ये आपका अनस्टेबल रीजन है एस प्लेन में और ये आपका स्टेबल रीजन है एस प्लेन में. सिमिलरली जेड प्लेन में स्टेबल रीजन क्या हो गया, ये सर्कल जेड प्लेन में स्टेबल रीजन हो गया और एक्सटेरियर पार्ट क्या हो गया, अनस्टेबल रीजन. सो दैट कंप्लीट्स अवर इम्पल्स इन्वेरियंट टेक्निक. जस्ट वी विल रिवाइज इन वेरी शॉर्ट टाइम दिस वन, वेरी क्विकली वी विल रिवाइज. सी हियर, इम्पल्स इन्वेरियंट टेक्निक का हमें यहाँ से डिस्कशन स्टार्ट किया था कि हमें एक एच ऑफ एस दिया हुआ है, देन वी हैव डिवाइडेड इन टू द पार्शल फ्रैक्शन, आफ्टर दैट वी हैव रिप्रेजेंट द पार्शल फ्रैक्शन बाय द समेशन फॉर्म, देन वी हैव टेकन द इनवर्स. After taking inverse by sampling method, we convert continuous time into discrete time. Then we are applied the Z transform technique to the H of N. So that gives us H of Z. Then we have compared H of S with H of Z. So हमें ये मिला कि हमारा analog pole था वो digital pole में क्या हो गया, convert हो गया by this technique. And we have gone for the other discussion कि हमें ये मिला कि z इक्वल्स टू ई टू द पावर एस टी है, इतना एडजस्टमेंट हमने डिस्कस किया. अब हमें ज्योमेट्री डिस्कस करना है. ज्योमेट्री क्या है, z ट्रांसफॉर्म का सर्कल है, सिग्मा इक्वल्स टू जीरो इज द इमेजनरी पार्ट ऑफ एस प्लेन. करेक्ट, सो दैट रिप्रेजेंट्स द सर्कल, दैट रिप्रेजेंट्स द बाउंड्री, मार्जिनली स्टेबल. सिग्मा लेस देन जीरो, स्टेबल पार्ट ऑफ एस प्लेन मैप्ड इन टू स्टेबल पार्ट ऑफ इंटीरियर पार्ट ऑफ जेड प्लेन. केस थ्री, सिग्मा ग्रेटर देन जीरो, अनस्टेबल पार्ट ऑफ एस प्लेन मैप्ड इन टू द एक्सटीरियर पार्ट ऑफ द सर्कल दैट रिप्रेजेंट्स बाय दिस डायग्राम. सो अनस्टेबल पार्ट है आउटसाइड पार्ट है पूरा वाला ये, और स्टेबल पार्ट तो मैंने शेड किया हुआ ही है यहाँ पे. सो दैट कंप्लीट्स अवर इम्पल्स इन्वेरियंट टेक्निक. नाउ वी विल सॉल्व
numericals on this. Thank you.